हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय। स्वागत है आपके इस चैनल न्यू गैजेट्स यूज में। आज हम के लेके आए हैं वीवो के लेटेस्ट लॉन्च मॉडल वीवो Y90 की अनबॉक्सिंग। यार वीवो ने जो है अपना एक चुपचाप से ऑफलाइन मार्केट में मॉडल लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है वीवो का Y90, जिसका प्राइस रखा गया है 6,990 रुपए। बताना क्या ये इस लायक है या फिर जो है नहीं है ये फोन, बताना कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए, फोन की चिंता नहीं है, वीडियो पसंद आए तो जरूर से लाइक कर देना, साथ में सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि हम आपको जो है इसी तरह के लेटेस्ट वीडियोस जो है देते रहते हैं। तो आपको जो है बॉक्स कुछ इस तरीके का जो है दिखाई देता है, जहां पर है वाटर ड्रॉप नॉच वाला फोन लिखा हुआ है Y90 और कॉर्नर पे लिखा है वीवो। कर लेते हैं इस बॉक्स को जल्दी से अनबॉक्स और देखते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस आपको जो है इस फोन का देखने को मिल जाएगा। क्या ये 7,000 रुपए में ये वर्कफुल है या फिर जो है नहीं है, देखते हैं हम इस वीडियो के अंदर। तो बॉक्स को अनबॉक्स करते सबसे पहले मिलता है हमें एक छोटा सा बॉक्स, जिसके अंदर अवेलेबल होगा एक ट्रांसपेरेंट केस। बहुत अच्छी बात है यार, मतलब यार बॉक्स के अंदर ट्रांसपेरेंट केस हमें जो है इस प्राइस सेगमेंट में भी जो है देखने को मिल रहा है। मतलब यार थोड़ी बहुत भी कॉस्ट कटिंग नहीं की है इस बार, तो काफी अच्छी बात है ये। उसी के नीचे अवेलेबल है हमारे पास वीवो का Y90। इसके लुक एंड फील की बात करते हैं तो यार काफी अच्छा लुक लग रहा है यार इस प्राइस सेगमेंट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर हम देखते हैं बैक डिजाइन, तो पॉलीकार्बोनेट जैसा बॉडी डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्टिल यार इस प्राइस सेगमेंट वाइज अच्छा फोन है ये। लगता है उसको एक बार साइड में देखते हैं कि यार इसके अलावा जो है बॉक्स में क्या क्या एक्सेसरीज अवेलेबल है। बॉक्स में आपको एक अडेप्टर देखने को मिल जाएगा, जहां पर आउटपुट की बात करते हैं तो वो है 5 वॉट और 1.0 एम्पियर का। साथ में अवेलेबल है यहाँ पर एक माइक्रो USB केबल। तो बस यही एक्सेसरीज आपको जो है बॉक्स में देखने को मिलती है। कर देता हूँ यहाँ पर फोन का फिजिकल ओवरव्यू, जहां पर आपने डिस्प्ले साइज देख ही लिया है, जो कि है 6.22 इंच का डिस्प्ले, जो कि है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में ये फोन। देखते हैं फोन के बैक साइड में, तो कॉर्नर पे लगाया गया है सिंगल कैमरा, उसके नीचे है LED फ्लैश और वीवो की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। फोन के लेफ्ट साइड में आपको मिल जाती है यहाँ पर सिम ट्रे, जहां पर आप 2 सिम कार्ड साथ में एक मेमोरी कार्ड भी जो है लगा सकते हैं। फोन के ऊपर की साइड में जो है कोई भी की और कोई भी स्लॉट देखने को नहीं मिलता है। फोन के राइट साइड में मिल जाता है आपको वॉल्यूम अप डाउन की और साथ में मिल जाता है पावर ऑन ऑफ की। फोन के नीचे साइड मिलता है आपको यहाँ पर चार्जिंग स्लॉट, स्पीकर और आपको 3.5 mm जैक देखने को मिल जाता है। फोन का फिजिकल ओवरव्यू कर देता हूँ इस फोन को जल्दी से स्टार्ट और देखते हैं कि यार इसका परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिल जाएगा आपको। जहां पर चिपसेट यूज किया गया है A22, जो कि है MediaTek के साथ में, और यहाँ पर देखते हैं कि क्या इस फोन से परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल पाएगा या फिर जो है नहीं। तो ये फोन हो गया है स्टार्ट, जहां पर आप देख सकते हैं कि जो इंटरफेस है वही है वीवो वाला, जो कि वीवो के सभी फोन्स में यूज किया जाता है, जो कि है FunTouch OS। यहाँ पर चलते हैं फोन की सेटिंग में और देखते हैं अबाउट फोन की तरफ चल के कि यहाँ पर कैसा परफॉर्मेंस आपको जो है क्या क्या आपको देखने को मिल जाता है अबाउट फोन की तरफ। तो यहाँ पर जो है IMEI नंबर वगैरह जो है मेंशन है। प्रोसेसर है जो कि है 2.0 GHz का क्वाड कोर प्रोसेसर, 2 GB के रैम आपको देखने को मिल जाती है। एंड आपको यहाँ पर कर्नल वर्जन, बेसबैंड वर्जन आपको देखने को मिल जाता है। चिपसेट यूज किया गया है, मैंने आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, जो कि है MediaTek का A22, जो कि यार एक डिसेंट चिपसेट है इस प्राइस सेगमेंट के अकॉर्डिंग। यार इतना अच्छा हम नहीं बोल सकते, बट यार एक डिसेंट चिपसेट है इस प्राइस अकॉर्डिंग। अब चलते हैं फोन के डिस्प्ले की तरफ, जहां पर यूज किया गया है 6.22 इंच का डिस्प्ले, जो कि है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में। करता हूं उसमें एक वीडियो प्ले, देखते हैं कि यार कैसा परफॉर्मेंस आपको जो है देखने को मिल जाएगा। हमने यहाँ पर वीडियो का परफॉर्मेंस देखा है, काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है HD डिस्प्ले के साथ में। नो डाउट यहाँ पर एक एवरेज सा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर मैं वही बोलूंगा कि जिसका जो प्राइस रखा गया है 7,000 रुपीज ऑफलाइन मार्केट के अकॉर्डिंग, यार यहाँ पे काफी अच्छा प्रोडक्ट आपको जो है देखने को मिल जाता है। चलते हैं फोन के कैमरे की तरफ, जहां पर यूज किया गया है 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा एंड 5 मेगापिक्सल का जो है फ्रंट कैमरा। करता हूँ कुछ इमेजेस कैप्चर फ्रंट और रियर कैमरे दोनों से ही, देखते हैं कि यार कैमरा परफॉर्मेंस जो है कैसा देखने को मिल जाएगा इस फोन का। हमने कर लिया है कैप्चर फ्रंट और रियर कैमरे दोनों से ही इमेजेस। आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे जो है कैसी क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है, जहां पर आपको एक डिसेंट सा आपको जो है क्वालिटी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर नो डाउट एक अच्छा परफॉर्मेंस आपको जो है कैमरे का देखने को मिल जाता है, जहां पर हमने कुछ और भी इमेजेस कैप्चर की है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है नो डाउट एक अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है इस मेगापिक्सल के साथ में, और फोन के परफॉर्मेंस के साथ में जो है यहाँ पर कैमरा भी जो है आपको डिसेंट सा देखने को मिल जाता है। लेकिन यार आपको यहाँ पर थोड़ी सी ब्लरी सी इमेज देखने को मिल जाती है। अगर आप कोई दूर की कोई इमेज कैप्चर करते हो, मतलब ये वाले जो मैंने इमेज कैप्चर की है थोड़ा सा डिस्टेंस पे था, बट अगर मैं इसको जूम करता हूँ तो पूरा ब्लर सा दिखाई देता है मुझे। तो यार थोड़ा सा आपको यहाँ पर थोड़ी सी कंप्लेंट देखने को मिल सकती है। बात करता हूं फ्रंट कैमरे की, तो आपको कुछ इस तरीके का परफॉर्मेंस जो है फ्रंट का देखने को मिल जाता है, जहां पर ये नॉर्मल मोड पे कैप्चर की गई है और ये वाली है नॉर्मल मोड पे कैप्चर की गई। फ्रंट कैमरे का परफॉर्मेंस भी नो डाउट एक अच्छा सा देखने को मिल जाता है, और साथ में आपको फेस ब्यूटी भी देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे फेस को इसने चमका दिया है, अच्छे से गोरा सा और भी बना दिया है। तो आप देख सकते हैं इस फोन के कैमरे का परफॉर्मेंस। आप बताना कि आपको कैसा लगा इस फोन के कैमरे का परफॉर्मेंस, कमेंट करके जरूर बता देना। अब चलते हैं फोन की सिक्योरिटी की तरफ, जहां पर यूज किया गया है फेस अनलॉक, मतलब फिंगरप्रिंट सेंसर आपको
आपको जो है इस फोन में नहीं दिखाई देता है। मैंने कर लिया है अपने फेस को रजिस्टर, देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस जो है कैसा दिखाई देगा। मतलब ये अभी फोन है यहाँ पर लॉक, लाता हूँ इसको फेस के सामने और फोन अनलॉक हुआ। मतलब ये फेस के सामने होने के बाद में थोड़ा सा टाइम लेता है। मतलब सिक्योरिटी का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं बोल सकते जो कि इसके हायर सेगमेंट वाला आता है, लेकिन स्टिल नो डाउट यहाँ पर एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। स्मूथली काम करता है लेकिन थोड़ा सा टाइम लेके काम करता है, तो ऐसा कोई इशू नहीं है, थोड़ा बहुत टाइम लेगा ये फोन। तो ये था इस Vivo Y90 की अनबॉक्सिंग और उसकी रिव्यू। बताना कि आपको कैसा लगा ये फोन इस प्राइस सेगमेंट में, कमेंट करके जरूर बता देना। तो यार ये था आज की वीडियो में, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। हमने देखा यार यहाँ पे अनबॉक्सिंग में 7,000 रुपए की प्राइस के अकॉर्डिंग कंफर्टेबल है ये फोन। तो यार ये था आज की वीडियो में, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, रिलेटिव साथ में, और कमेंट कीजिएगा आपका क्या मानना है यार इस वीडियो के बारे में और इस फोन के बारे में। तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे। तो इतना ही था आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।